फ्रांसीसी वज़ीर-ए-आज़म राफेल तैयारे में फंस गए। गुज़िश्ता दिनों फ्रांसीसी वज़ीर-ए-आज़म ने पेरिस एयर शो का दौरा किया, जहां वो मुख्तलिफ कंपनियों के स्टॉल्स पर गए और मुख्तलिफ तैयारों और हेलीकॉप्टरों को भी देखा। अपने दौरे के दौरान फ्रांसीसी वज़ीर-ए-आज़म फ्रांसीसी तैयारा साज कंपनी दासो एविएशन के स्टॉल पर भी गए, जहां कंपनी का तैयार करदा राफेल तैयारा भी मौजूद था। वज़ीर-ए-आज़म तैयारे के कॉकपिट में बैठे, जहां इन्हें तैयारे की खुसूसियात के बारे में ब्रीफिंग दी गई। ताहम जब तैयारे से निकलने की बारी आई तो फ्रांसीसी वज़ीर-ए-आज़म को अंदाजा हुआ कि वो कॉकपिट में फंस चुके हैं और इन्हें तैयारे से निकलने के लिए काफी तगोदो करनी पड़ी।